अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बर्ड सोसाइटी। और आज का टॉपिक, जैसा कि आपको वीडियो के टाइटल से पता लग गया होगा, आज एक्चुअली ऐसा है कि आपको जो है वो ब्रीडिंग प्रोग्रेस दिखानी है मैंने। तो आपको ब्रीडिंग प्रोग्रेस सिखाता हूँ और आप लोगों को जो है वो अपने थोड़े बहुत कबूतर जो इन्होंने ब्रीड किए वो उनका शौक भी करवा दूँगा, जो कि ऑलरेडी वैसे मैं करवा चुका हूँ। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। एक मैंने आपको दिखाया था सबस तोका नर था, जैसा कि वो सामने बैठा हुआ है, और इसके साथ एक ब्लैक शराजी फीमेल लगी हुई थी। तो ये फीमेल है, इसने यहाँ पे अपने आप ही अंडे दिए हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये एक अंडा इसने दिया हुआ है। तो इसने करीब ही दिया है ये अंडा, नज़दीक, अभी शायद कल दिया है अंडा, आई थिंक। ओके सो ओके, दूसरे नंबर पे ब्रीड शायद मैंने आपको बताई थी कल वीडियो बनाते हुए। तो ये देखें, ये इसने भी 2 अंडे दिए हुए हैं इस जोड़े ने। मैंने आपको जोड़े का शौक भी करवाया था। तो इसके साथ साथ इस पेयर के 2 नीचे बच्चे थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि एक बच्चा आई थिंक के मर गया है। लेकिन 2 दिन से ऐसा है कि वो बच्चा मुझे बिल्कुल नज़र ही नहीं आया, एकदम ही गायब हो गए हैं यहाँ से। आई थिंक कबूतरों की लड़ाई हुई है तो उसको ज़ख्मी करके इधर उधर उन्होंने फेंक दी है। तो वो इधर ही नीचे कहीं होगा। कबूत कॉलोनी में अक्सर ये हो जाता है कि कबूतर जो है वो एक दूसरे से लड़ाई के वक्त बच्चे जो है वो मार देते हैं। जैसे ये देखें, ये भी एक बच्चा बैठा हुआ है। तो ये असीलों का जोड़ा निकला है मेरे पास, जो मेरे पास कसूरी डब असील थे। ये आप देख सकते हैं, ये भी अपने जिस्म पे जो है वो डब लेके आ रहा है, यहाँ पे वी बना रहा है। तो ये भी डब लेके आ रहा है अपने बाप की तरह। बाहर के पर इसने काले कर लिए हैं, लेकिन ये तो जब गिराएगा तब पता लगेगा कितने पर काले रखे हैं कितने। ओके, ये काली शराजी कह रहा हूँ कि ये काले दोबाज जो है मेरे पास थे असील, ये वाले। और इसकी फ़ीमेल जो है वो ऊपर बैठी हुई है। इसने भी मेरे पास ब्रीड की है, इन्होंने भी 2 अंडे दिए हुए हैं। इसके अलावा एक ये पेयर था जिसने मेरे पास ब्रीड की थी, मैं आपको जो है फ्लैश ऑन करके दिखाता हूँ। ओके, मेरे पास ये पेयर था एक, जिस इसने भी मेरे पास ब्रीड की थी। ये देखें, इसके नीचे मैंने जो है सील के अंडे रख दिए अपने। ये देखें, ये पेयर है जिसने मेरे पास ब्रीड की थी। इसके साथ जो है वही फीमेल लगी हुई है, जो मैंने आपको खचपरी एक फ़ीमेल दिखाई थी। तो ओके, शायद तो मैं आपको एक फ़ीमेल दिखा रहा था। ओके, ये वाली जो मादी है, ये ढांगी वाली मादी भी मैंने पकड़ी थी, आपको शायद मैंने इसकी वीडियो भी शायद दी हो। तो ये मादी है, इसने भी मेरे पास दूसरी दफ़ा ब्रीड कर रही है ये। तो इसके साथ मेल जो है वो अंदर लगा हुआ है। ओके सो इसके साथ मैं एक और आपको पेयर दिखाता हूँ। ये पेयर जो है मेरा काफ़ी हद तक फेवरेट है। ये अब आपको देख सकते हैं ये कौन सा पेयर है मेरे पास। ये हैं सिल्वर मैने। ये आप कबूतर का और कबूतरी का माशाल्लाह से आप साइज़ चेक करें कि क्या साइज़ है। तो इन्होंने मेरे पास अभी तक आके ब्रीड तो नहीं की, आई थिंक अंडे अभी इन्होंने नहीं दिए। तो इंशाल्लाह ये उम्मीद है कि ये भी ब्रीड करेंगे और इनका भी रिज़ल्ट आएगा। बाकी वीडियो क्वालिटी के लिए थोड़ी सी माजरत आप सब लोगों से, क्योंकि अब आप देख सकते हैं ये हालत यहाँ पे क्या हुई हुई है। तो जिसकी वजह से जो कमरे में लाइटनिंग है वो काफ़ी हद तक ख़राब हुई हुई है। अब एक पेयर ये है, ये अब आप देख सकते हैं, ये रहा। तो ये बहुत अच्छा फोस्टर पेयर है। इसके नीचे जो बच्चे पल रहे थे एक आध, ये रोशन चिराग जो है वो मेल लगा हुआ है और ब्लैक कलर की इसके साथ फीमेल है। ये वाली बहुत अच्छा फोस्टर पेयर। अभी भी ये देखें, ये तैयार बैठे हैं, इनको अंडे दिए जाएं तो ये फोस्टर करने के लिए तैयार हैं। और इन्होंने जो अभी बच्चे पाले हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, वो नीचे बच्चे हैं थर्ड वीडियो में। और एक मेरे पास एक ये फीमेल है, ये आप देख सकते हैं, ये पक्के में अब हो गई है। आहिस्ता आहिस्ता इसका इलाज हो रहा है। पहले ये उड़ नहीं सकती थी, लेकिन अब ये उड़ के आराम से नीचे बैठ जाती हैं। और इसके साथ मेरे पास और भी मज़ीद रोशन है, मैं आपको दिखाता हूँ। एक रोशन ये रहा, इसने अब पेयर लगाया हुआ है एक उस ब्लैक फीमेल के साथ।
और एक ये खचपरी मादी है मेरे पास, ये काली केतनों में से निकली हुई है, लेकिन इसका क्रॉस जो है वो एक असील के साथ हुआ हुआ है, लेकिन इसके अंदर जो है वो क्वालिटी मौजूद है। तो ये देखें, ये इसको खींच खींच के जो है वो ऐड किया हुआ है। ये खचपरी मादी है, काली थी बिल्कुल। तो इसके साथ जो मेल लगा हुआ है वो मेल ये लगा हुआ है, ये भी मैनादार है। और एक ये फीमेल है काबरी, इसके साथ जो मेल लगा हुआ है इसके साथ मेल जो लगा हुआ है वो ये लाल बंद है, ये वाला मेल लगा हुआ है। और इस बबरे का तो आपको पता ही होगा, बबरा तो मैंने एक इस पेयर का शौक करवाया था। ये फीमेल है, इसने भी अंडे दिए हुए, ये देखें दोनों अंडे इसने उतार दिए अपने। और इसके अलावा ये बबरा है मेरे पास, ये देख सकते हैं आप, इसने भी मेरे पास ब्रीड की हुई थी, तो मैंने इसके नीचे जो है वो अंडे रख दिए हैं। अब आपको एक्चुअली इस वीडियो के इस टाइम में आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जब मैं आप लोगों को शौक करवा रहा होता हूँ तो प्लीज़ आप जो है वो माशाल्लाह ज़रूर कह दीजिए करें, क्योंकि मैंने अभी आप बहुत सारी आपको वीडियोस में जब अपने परिंदों का शौक करवाया तो हुआ ये कि एक दो दिन बाद कोई एक न एक परिंदा मैंने ज़ाया ज़रूर करवाया है। तो आप लोगों को मैं उस पर ब्लेम नहीं देना चाहूँगा, तो नज़र तो खैर अपनी भी इंसान की लग जाती है। तो मैं आप लोगों को ये ज़रूर कहूँगा कि जो माशाल्लाह है वो आप ज़रूर कह दीजिएगा। अभी आप ये देख सकते हैं, परसों मैंने आपको इसका शौक करवाया और आज इसका ये हाल है। तो खैर आप लोगों को बस ये बताना था। ओके, ये अब मेरे पास फोस्टर जोड़ा है, इसकी फ़ीमेल अंडों पर है, लेकिन ये ऑलरेडी जो है वो फोस्टर बन चुका है। तो अगर मैं इसके नीचे अंडे रख दूंगा तो ये पाल लेंगे, और मैं कोशिश करूंगा कि इसके नीचे अंडे रख दूं दूसरे जोड़े के। और इसके अलावा अगर आप ये देख सकें, इसी पेयर ने ये वाले अपने बच्चे पाले हैं। अगर आप कैच कर रहे हो कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ऊपर वाले पेयर ने ये बच्चे पाले हैं, ये आप देख सकते हैं। ये बच्चे ये काली खाल के बच्चे थे। एक उन्होंने काला काबरा निकाला तोगा सिल्वर टेल के साथ, और एक उन्होंने ब्लैक काबरा निकाला अंबीरी खाल अंबीरा काबरा निकाला है ब्लैक टेल के साथ। और एक मेरे पास ये पेयर है, शराजी नर लगा हुआ था इसके साथ ये, और इन्होंने भी जो है वो 2 अंडे ये आप देख सकते हैं दिए हुए हैं। तो ये मेरे पास ब्रीडिंग प्रोग्रेस है, और चिक्स वगैरह जो थे वो कुछ निकले हुए हैं, लेकिन मेरे पास जितने पहले स्टॉक के चिक्स निकले हुए थे तो वो मेरे पास आई थिंक 1 2 3 4 और 6 चिक्स निकले हुए हैं। और 2 चिक्स जो हैं वो मैं आपको ये बता देता हूँ। ये एक मेरे पास दोबास चिक निकला है, साथ साथ पर इसने बाहर के जो है वो वाइट किए हुए हैं, और इसके साथ का जो बच्चा है वो ब्लैक कलर का है। तो कहने का मकसद सिर्फ सिंपली यही है कि आप लोग बहुत सी जो है वो चीज़ें एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात क्रॉस में बच्चे निकलवाने से आपको फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि जो मेरे पास इस वक्त बच्चे निकले हैं उनमें से कोई भी जो है बच्चा अपने माँ बाप पे नहीं गया, सिवाय 1 2 के, क्योंकि मेरे पास डिफरेंट वैरायटी निकली है। तो इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जो है वो ब्रीडिंग प्रोग्रेस पसंद आएगी। इंशाल्लाह मेरे पास जितने भी अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी पेयर हैं उन सब ने अंडे बच्चे दिए हुए हैं। कोई एक आध पेयर जो है वो मेरे पास फारिग है, तो वो भी जल्द ब्रीड कर देगा। वो फोस्टर वगैरह मैं बना सकता हूँ उन पेयर्स को। सिवाय इस पेयर के मेरे पास बाकी तमाम पेयर्स ने ब्रीड किए हुए। इंशाल्लाह ये पेयर भी जो है वो ज़रूर ब्रीड करेगा। तो इसी के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।